सो हेलो गाइस एंड वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल मोबाइल हेल्पर। आज के वीडियो में बात करने वाले Redmi 13C 5G के फ़ोन में वॉल्यूम कम आ रहा है। जैसे गाइस आवाज़ को बढ़ाना चाहते हो तो कैसे बढ़ाओगे, इस वीडियो में लाइव प्रूफ बताएंगे। अगर हमारी वीडियो यूजफुल लगे तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना गाइस ना भूलें। यहाँ पर हम आपको लाइव प्रूफ बताएँगे। इसके लिए सेटिंग को ओपन करना है। सेटिंग ओपन करने के बाद वो आपको थोड़ा सा ऊपर की तरफ स्क्रॉल डाउन करना। सॉरी गाइस, यहाँ सर्च का आइकन देखने को मिलेगा। सर्च के आइकन पे आपको सर्च करने का है मोनो। यहाँ पे सर्च करना है MONO। जैसे सर्च करोगे फर्स्ट वाले ऑप्शन पे देखने को मिल जाता है मोनो का। इस पे आपको क्लिक कर देना है मोमो पे। जब मोमो पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपको ऑप्शन फर्स्ट वाला ऑप्शन देखने को मिलता है। इसको मोमो का ऑन कर देना है। इसके बाद आवाज़ बढ़ाने का यहाँ पे गाइस यहाँ से बढ़ा लीजिए। आपको जहाँ पे कंप्लीट आवाज़ आवे वहाँ पे ले जाके आपको छोड़ देना है। आपकी फ़ोन का जो कोई प्रॉब्लम रहेगा आवाज़ से यहाँ पे सोल्व हो जाएगी। इसी तरह से अपने फ़ोन में आवाज़ बढ़ा